हर सुबह ये बिल्ली शहर की सबसे व्यस्त सड़क के किनारे खड़ी होती, आंखें हमेशा उन लोगों पर जो शायद कुछ खाना गिरा दें या फिर कोई बच्चा जो टिफिन से कुछ फेंक दे। वो तेज गाड़ियों से भी नहीं डरती थी क्योंकि उससे बड़ा डर उसके बच्चों की भूख थी। एक दिन जब उसने एक ब्रेड उठाने की कोशिश की तो एक बाइक वाला सीधा बिल्ली को ठोकर चला गया। बिल्ली घायल थी लेकिन मुंह में ब्रेड थी। वो किसी तरह से घिसटते हुए अपने घर तक पहुंची जहां उसके 3 बच्चे इंतजार में बैठे थे। बिल्ली ने वो ब्रेड उनके सामने रखा और चुपचाप बैठकर उन्हें देखती रही। फिर उसकी सांसें धीमी हो गईं। बिल्ली के बच्चे अपनी माँ को ऐसी हालत में देखकर खूब रोना स्टार्ट कर दिए। अगली सुबह जब लोग उस कोने से गुजरे तो उन्होंने 3 छोटे बच्चे देखे जो अपनी माँ की लाश से लिपटे हुए थे।